हेलो एवरीवन, मैं सदाफ हाजिर हूँ एक नई वीडियो के मौसम में। यानी कि बारिश का सीजन आ रहा है, ठंडा मौसम हो रहा है। पल पल में मौसम चेंज होने से बच्चों में सर्दी खांसी की प्रॉब्लम्स आम हो गई है। तो ये पुराने में जो नुस्खे लेकर आई हूँ, हमारी नानी दादी के जो पुराने नुस्खे हैं, जिससे कड़ी से कड़ी खांसी सर्दी मिनटों में, यानी कि क्या है, आपको गर्म पानी में, यानी कि गुनगुने गर्म पानी में थोड़ी सी 2-3 ड्रॉप नींबू के डालिए, 1 चम्मच शहद और 1 चुटकी दालचीनी पाउडर डालिए और थोड़ा सा मिलाइए और फटाफट से इसको पी लीजिए। या फिर अपने बच्चों को जिनको सर्दी है उनको पिलाइए। यकीन मानिए बहुत ही जल्द आपको सर्दी खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। इसे आजमाइएगा जरूर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। बाय बाय।